तो गाइस फर्स्ट इन वर्ल्ड वर्क कर दिया स्टार्ट। तो राम राम भाई सारे भाइयों ने। तो बुलडोजर में डालने थे 10 टायर। तो ट्रॉली में टायरों को लोड कर लेकर चले गए समाल का मिस्त्री के पास, जो कि आप सबने पिछली वीडियो में देख लिया होगा। तो आज बुलडोजर को फिर से लेकर चले गए मिस्त्री के पास और स्पेसर का काम मिस्त्री ने लगभग पूरा कर दिया था। और बुलडोजर के एक साइड लगे हुए थे डबल टायर, तो उनमें से भी एक टायर निकालकर अलग कर दिया और ट्रॉली में से भी फ्रंट टायर उतार दिए थे। और फिर मिस्त्री ने लिया स्पेसर पर बोल्ट का साइज और फिर मशीन से स्पेसर पर बोल्ट के होल्ड करने का काम शुरू कर दिया। और इतने स्पेसर पर काम चल रहा था तो बुलडोजर से वेट उतारने का काम भी स्टार्ट कर दिया और थोड़ी देर में एक साइड का वेट उतर चुका था। तो ऐसे ट्रैक्टर को घुमाकर खड़ा कर दिया और दूसरे साइड का वेट भी उतार दिया। तो लगभग सारा काम कंप्लीट हो चुका था और टाइम भी ज्यादा हो चुका था। तो नेक्स्ट वीडियो में देखने को मिलेगा टायर इंस्टॉल का वर्क। तो उसे देखने के लिए वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब